हाय फ्रेंड, जबरदस्त वीडियो है, वीडियो में बने रहिए। देखिए मुंह से खराटा लेता है, मुंह बंद कर देता है। आप सोचेगा बंद हो जाएगा, आप नाक से लेगा। अब इसको नाक भी बंद कर देगा दोस्तों। देखिए नाक भी पैक कर देगा। आप देखिए नाक भी बंद कर दिया। अब देखिए अब कहाँ से लेता है खराटा। देखिए दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, सपोर्ट प्लीज़।